अबे तो क्या तू पहले टाइम चेंज तूने किया, तू बोला 5:30 आ जाना। 5 o'clock क्या फोन से तेरा वेट कर रहा हूँ घर के नीचे। तो एक 5:34 हुआ, 4 मिनट तो चलता है, बर्थडे बॉय है भाई। अच्छा बोल भाई, आज क्या करना है? अरे क्या हो गया आज मेरा वाला सो व्हाट? ओके नो प्लास्टिक्स भाई, रखना दूर रखना पड़ेगा, मैं बाइक चला रहा हूँ, मुझे थोड़ा मेहनत करनी पड़ेगी। वाह फ्रेंड, क्या मसाज दे रहा है यार, क्या कर रहा है तू? लेट्स गो। वरुण मेरे को बोला कि भाई साहब 1-1.5 घंटा लगाएंगे आने को, फोन करेगा। मैं क्या बोल रहा हूँ, रात को अपन मेरी बैंड्रा में शुरू करते हैं, कितने बजे काम? देख कम ऑन अभी रो मत। मैं देखो बोला संडे को मत रोना, काम है काम। हाँ तो अभी तो चल रहे ना, तो 11 बजे तो रिटर्न, 10-11 बजे रिटर्न कर देंगे। अरे थोड़ा डिनर विनर करेंगे, अभी थोड़ा कॉफी पियेंगे। अरे वो तो बात की बात है, आज अभी देख अभी तेरे बर्थडे में मैं थोड़ी ना बोलूँगा कि मेरे को आज ही कमाना है, पूरी दुनिया का पैसा आज ही कमाने हैं संडे को ही, वो भी शाम रात को। हाँ ऐसा नहीं होता है वो। देख आज मेरा डे, जो मैं बोलूँगा सुनना पड़ेगा, माई डे। आई नो यार, देखें क्या करे, उसको छीनना तो पड़ेगा ना। नहीं, we not go to any expensive place, we go to a good decent place where अबे उसको छोड़ना, अपन उसका बोलेगा घूमने वाले हैं, अपन अपने बाइक पे हैं, वो ज़्यादा बोलेगा जा। Don't worry bro, everything is sorted। हाँ ट्रैफिक कितना था? मेरी नहीं है भाई, आज संडे और तूने बोला जूबीट से चल, जूबीट से अच्छा है, ट्रैफिक नहीं मिलेगा। हाँ 10 किलोमीटर Nothing mega from JNS. Leaving after like almost 20 years, and now we are heading towards SAPT college. My God, it's so much traffic. Then wants to see the sunset. I doubt we'll be able to reach. क्या बोल रही पब्लिक? आज पूरा दिन ना भाई सिर्फ थैंक यू में गए, बट इतने मैसेज आज तक ना पूरे आज तक नहीं आए होंगे, इस बार आए। फिर से आ गया बर्गर खिला कौन रहा है? Are you mad? मैं मजाक कर रहा था बे। No way, कोई चांस नहीं है ब्रो, मैं तो तेरे को उल्लू बनाया, तू ऐसे आ मेरे पास। हाँ नकली क्या नकली, तू नकली बाइकर है तो मैं नकली बातें नहीं बोल सकता। देख तो मैं जैन को बेसिकली बर्गर का उसको बर्गर के बहाने से लेके आया हूँ। नहीं तो जैन अली मेरे बर्थडे पे आते नहीं मेरे साथ। बट ठीक है जैन, तूने इतना भी किया है तो तेरे को बोला तो एक बंदा है, बोला तो जरूर खिलाएगा।
तू बेच रहा है या खा रहा है? दोनों। बहुत बढ़िया। दो काला कट्टा बना, दो काला कट्टा बना। बोलिए ना सर, क्या खाओगे? काला कट्टा? हाँ दो। ये लीजिए सर, आपके लिए स्पेशल। ये अभी तू खा रहा था। अरे पकड़ तो लो ना, फिर हम बनाएंगे ना आपके लिए। फ्री? फ्री कुछ नहीं बनता सर, 40 रुपए का है, हम बनाएंगे तो 50 रुपए। वो तो 30 रुपए में दे रहे हैं। जैन के लिए स्पेशल गोला एट बैंडस्टैंड, और जैन ले रहे हैं, हाथ में पकड़ रहे हैं। बर्गर किधर है? अरे अभी तो खा के निकला बर्गर। वीडियो किधर है? ये बर्गर यहाँ है कहीं, देखो इसके अंदर नहीं है। ये पेट के अंदर है। अभी एक्सरे बिल दिखा, एक्सरे लेना पड़ेगा, एक्सरे लेना पड़ेगा भाई। और ये पेमेंट जा रहा है सर, लीजिए पेमेंट 80 रुपीज। और जैन कैसा लग रहा है गोला? बर्गर के बाद ज्यादा अच्छा लग रहा है। बर्गर के बाद अच्छा लग रहा है? बर्गर के बाद ज्यादा अच्छा लग रहा है। अच्छा भाई तू कितना बर्गर खाएगा आज भाई, बता दे तू। हाँ अच्छा, अरे बाबा तरुण के साथ तू सिग्नल पे लेके जा। अच्छा तू कितने दिन नहीं खाया है खाना? 30 साल से तेरा ट्रीट नहीं लिया, आज लूंगा। तो देखो मैंने जो बर्गर खिलाया कैसा लगा? अरे बर्गर बोला, बर्गर पीना बोला, देखो हर चीज के जो तू बोल रहा है मैं कर रहा हूँ, और क्या करूँ मैं भाई, क्या करूँ? तू पहले आराम से और मत खा, मैं बोल रहा हूँ, तेरी तबीयत खराब हो जाएगी, मैं बोल रहा हूँ तेरे। अच्छा ओह अच्छा, तकलीफ भाई का अपना नाम मुफ्त है कैमरा में भाई। बट थैंक यू दैट तू मेरा असली दोस्त है और कोई नहीं है इस दुनिया में, तू ही मेरा सहारा है। अरे और कितना ट्रीट तू यार, जब तक मैं तेरा सहारा वो तो जिंदगी भर का, तो जिंदगी भर ट्रीट दूंगा क्या? क्या बोले भाई, आजकल का भाई दोस्त लोग भी ना, क्या बोले, जितना करो कम लगता है लोगों को। वही तो, यही दुनिया की कहानी चल रही है, जो जितना करे कम लगता है। भाई देखो ना, कितना बड़ा बड़ा घर, कितना बड़ा बड़ा गाड़ी, अभी good lucky chai bro, we are having good luck chai. Left or straight? Left, okay. Bro, नहीं देख पाए तो क्या हुआ? कल सुबह तक हम सनराइज हम कल देखेंगे, सन के बिना जाएंगे। और मजा आया ना बैंडस्टैंड पे? देख मेरा ट्रीट खत्म हुआ भाई। मैंने इसको क्या दिया था? पानी का बोतल बड़ा 130। ये जैन का तीसरा बर्गर। अच्छा नवीन चलना। So we are at Yummy's, best place at Carter Road। बचपन का प्लेस बोल। बचपन का हमारा यादें हैं, कॉलेज डेज का। And then how's it going? मजा आ रहा है? आते टाइम की भगवान का दर्द। So finally we are done। जैन को उसका बर्गर मिल गया। So we are at Carter Road।
चलाने के लिए। तो आप संडे जून बीच को आना मतलब खतरों से खाली नहीं है, चलने के लिए जगह नहीं है। हम फिर भी यहाँ बाइक चला रहे हैं और इतनी गर्मी लग रही है, ह्यूमिडिटी इतना हाई है, पसीने छूट रहे हैं यहाँ पे। कहाँ से आते पता नहीं जून बीच घूमने, सबको जून बीच ही घूमना चाहिए। एनीवे आई थिंक मैं निकल गया हूँ, ऑलमोस्ट डन। और बर्थडे है तो फोटो तो बनता है। और अगर आप यहाँ तक वीडियो वॉच किया है तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। विदाउट दैट सारी मेहनत बेकार जाती है। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।